तो गाइस फाइनली प्रणव भाई भी आ गए अपनी पोर्शे लेके, ब्लू वाली। तो गाइस अब हम करने वाले हैं ड्रैग रेस ब्लू पोर्शे और ब्लैक पोर्शे में। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। दोनों की चाबी देखो डिफरेंट है, ये ब्लैक है तो ब्लैक, ये ब्लू है तो ब्लू। इसमें ऐसे होता है, कलर के साथ में चाबी मिलती है ना। अगर येलो होती तो येलो चाबी होती। रेडी 3 2 1 गो। डर लग रहा है भगाने में भाई आप तो एकदम से आगे निकल जा रहे हो। अभी बताता है भाई, अभी बताता है। अभी तूने गाड़ी में उंगली किया ना, अभी बताता है। सेकंड राउंड। गाइस पावर तो सेम है, चलाने के ऊपर डिपेंड करता है। अब प्रणव भाई बहुत सालों से चला रहे हैं, मैं तो अभी चलानी शुरू किया है। लास्ट बारी 3 2 1 गो।